वालेकुम। हैदराबादी रेसिपी बाय फरहाद। देखिए मैं केक बनाई, ड्राई फ्रूट्स केक, चिकन बिरयानी। अल्हम्दुलिल्लाह रिज़्क़ में आल अदा फरमाए। ठीक है, फॉलो करो, जितने लोग फॉलो करें अल्लाह उम्र दे, सेहत दे, कमाई में बरकत दे, अपने माँ बाप अपने साए काम में रखे। और बोलते सुबह दुआ की गुजारिश। ठीक है, अल्लाह हाफिज़। फॉलो ज़रूर